दोस्तों इस व्यक्ति के साथ एक ऐसी घटना होने वाली है जिसको देखने के बाद आपको आपकी आंखों पर यकीन नहीं होगा। दोस्तों ये लड़का तालाब के सामने बैठकर बर्तन साफ कर रहा होता है, तभी तालाब में तैर रही बतख को अचानक कोई पानी में खींच लेता है, जिसको देखने के बाद ये लड़का घबरा जाता है और अपने दोस्तों को वहाँ बुला लेता है और साथ ही साथ तालाब से पानी निकालने के लिए 2 मोटर भी लेकर आता है। दोस्तों इससे पानी निकालने के बाद इन्हें एक ऐसी चीज दिखाई देती है जिसे देखने के बाद ये और भी ज्यादा घबरा जाते हैं। फिर तालाब में पानी कम होने के बाद ये पानी में कूद जाते हैं और उस चीज को वहाँ ढूंढने लगते हैं। इसके बाद उन्हें एक ऐसी चीज दिखाई देती है, लेकिन ध्यान से देखने पर वो एक मछली होती है। लेकिन आगे देखने से पहले अगर आप इस तिरंगे का सम्मान करते हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर से लिखना। फिर इन्हें तालाब में एक ऐसी चीज दिखाई देती है जिसको देखने के बाद ये तालाब से बाहर भाग जाते हैं और फिर यह एक डंडे को लाकर उस चीज को हटाते हैं तो वहाँ पर एक खतरनाक मगरमच्छ दिखाई देता है।